बूढ़ा कठफोड़वा जंगल से मक्का के दाने लेकर उड़ रहा होता है। उड़ते उड़ते कुछ दाने पहाड़ी घासियों पर गिर जाते हैं। रात को तेज तूफान और ओले पड़ते हैं, लेकिन सुबह होते ही दाने फूटकर छोटे छोटे मक्के के पौधे बन जाते हैं। दोपहर की कड़क धूप में पौधे मुरझाने लगते हैं। तभी एक छोटा हाथी अपनी सूंड से उन पौधों पर बारिश जैसा पानी छिड़क देता है। पौधे हरे भरे होकर तेजी से बड़े हो जाते हैं और थोड़े ही दिनों में मक्के की भरपूर फसल तैयार। हाथी खुश होकर नाचने लगता है, लेकिन अचानक एक शरारती बंदर आता है और पूरी फसल को झूला बनाकर उधार देता है। हाथी देखता है और रोने लगता है, क्योंकि किसी ने वीडियो को लाइक और फॉलो नहीं किया।